नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका यूपी ट्रिपल एस सी जूनियर असिस्टेंट के वीडियो में। हम आपको बता दें 26 जून की जो टाइपिंग है सेकेंड शिफ्ट की कंप्लीट हो चुकी है और इसका पूरा लाइव अपडेट और फुल रिव्यू देखने वाले हैं यहाँ पे हम। और साथ ही देखेंगे कितने स्टूडेंट पास हुए और कितने फेल हुए, ये बातें भी यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। हम आपको बता दें ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल वीडियो होने वाला है, क्योंकि ये जानकारियाँ सभी को नहीं पता होते हैं। तो मेरा वीडियो लाइक करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं अपना वीडियो। अभी जो ऐसे लोग टाइपिंग निकाल के आ रहे हैं, जो लोग घर पे 25-30 के आसपास ही उनकी टाइपिंग आ रही थी स्पीड, तो कैसे बढ़ रही है इसके बारे में हमने उनसे चर्चा की। तो पता चला कि उनकी वो जो जे टाइपिंग पे टाइपिंग करते थे तो 5 लेटर पर मिनट वाला नहीं देखते थे, वो पूरा वाला देखते वर्ड वाला। तो उसमें क्या होता, उनकी 25-30 आती थी उसमें, और 5 वर्ड वाले में लगभग 35-40 आ जाती थी 5 लेटर वाले में। तो इसलिए वो कंफ्यूज होते कि शायद मैं नहीं पास होऊंगा। मगर यहाँ पे जब उन्होंने टाइपिंग शुरू किया तो उनको लगा कि मेरी स्पीड अच्छी आ रही है, तो आराम से उन्होंने टाइपिंग किया, जैसा कि मैंने बताया था पिछले वीडियो में, और आराम से उनकी टाइपिंग निकल गई। मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि आप भी आराम से टाइपिंग करें, टाइपिंग आपकी निकल जाएगी। और पूरा डेटा भी हम देख लेते हैं फ़िलहाल। और मैं आपको बता दूं कि कई स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो लोग मतलब ज़्यादा डर गए, उनकी टाइपिंग जो है गड़बड़ हो गई, कहीं किसी का कीबोर्ड में दिक्कत हो गई, किसी का कंट्रोल दब गया। ऐसे भी कई स्टूडेंट यहाँ पे आए हैं। तो मैंने उनसे फेलियर से भी बात की और जो जिनका पास हुआ उनसे भी बात की है। उसके आधार पे ये वीडियो आपके लिए प्रस्तुत है। तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले कितने स्टूडेंट वहाँ पे एंट्री लिए थे, टोटल जो वहाँ पे पहुँचे स्टूडेंट टोटल कितने थे, प्रेजेंट स्टूडेंट की अगर बात करें तो 216 प्रेजेंट स्टूडेंट थे सेकेंड शिफ्ट में। इसमें अगर पास होने की बात करें, पास होने के नियम केवल आपको फेलियर की बता देते, बाकी जो है वो पास वाले ही होंगे, ठीक है। इसमें 46 स्टूडेंट फेल हो गए हैं। और कैसे फेल हो गए हैं, कुछ लोग यहाँ लैपटॉप लेके आए थे, यहाँ भी टाइपिंग करने की कोशिश कर रहे थे, हाँ पैर पे रख के, तो ऐसे ही लोग यहाँ पे जो है फेल हुए हैं और उनकी स्पीड कंप्लीट नहीं थी। मैंने कहा था कि आप कुछ लगा दीजिए जिससे आप लोग टाइपिंग आराम से आपकी निकल जाए, मगर 29 को हो जाता तो ठीक था, मगर इन लोगों ने नहीं लगाया या किसी कारण से लगा नहीं पाया, तो इसलिए इनकी टाइपिंग जो है नहीं निकल पाई। 46 एक बड़ा आंकड़ा निकल के आया अभी तक के टाइपिंग में। और 46 में हम बात करें तो इसमें 31 फेल हुए हैं इंग्लिश में, और इसमें टोटल 15 फेल हुए हैं हिंदी में। लगभग 2 गुना का अंतर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और इसमें जो 31 फेल हुए हैं हिंदी इंग्लिश में, तो इसमें से 10 स्टूडेंट हिंदी में भी फेल हो गए हैं, क्योंकि वो उनका पहले निकला नहीं तो दूसरे वाले में उन्होंने कोई ज़्यादा ध्यान दिया नहीं, इसलिए। तो ये आंकड़े बताते हैं कि किस हिसाब से लड़के फेल हो रहे हैं। और आप टाइपिंग करते रहें। आपका अगर आप मेरी बताई हुई कट ऑफ के अंतर्गत आते हैं तो 100% श्योर हो जाइए कि आपका सिलेक्शन हो जाता है, और इसे कोई नहीं रोक सकता। बस आप टाइपिंग निकाल लीजिए बस। तो वीडियो कैसा लगा है लाइक करें और दोस्तों को शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।